अब हम लोग पहुंच चुके हैं बनारस के घाट और भ्रमण करेंगे सारे घाटों का, मज़ा लेंगे सारे घाटों का। तो हमने अपनी जर्नी शुरू कर दी है मणिकर्णिका घाट से लेकर 80 घाट तक। ये नाव वाले भैया हमें घुमाने वाले हैं। तो शुरू हो गई है हमारी नाव। मणिकर्णिका घाट हमने घूम लिया है और अब आगे बढ़ते जा रहे हैं। ये देखिए, आपको यहाँ पर साइबेरियन क्रेन सीगल देखने के लिए मिलेंगी, जो कि माइग्रेटेड बर्ड्स हैं और ठंडी के दिनों में यहाँ पर आ जाती हैं। तो देखिए कितना अच्छा और मतलब बहुत ही मज़ा आ रहा है यहाँ पे हमको। बर्ड्स को हम लोग दाना खिला रहे हैं और एकदम पास से ही जो बर्ड्स हैं हमारे गुजर रहे हैं। तो जहाँ मैं फिंगर अपनी पॉइंट आउट कर रही हूँ वो है डोम राजा का घर, जहाँ पर राजा हरिश्चंद्र जी मतलब रहते थे, क्योंकि डोम राजा ने राजा हरिश्चंद्र को खरीद लिया था। तो यहाँ उनका भी घर था। जो घाट है वो बनवाया है राजा मानसिंह ने, जो कि जयपुर के राजा थे। तो अब हम लोग जा रहे हैं दशाश्वमेध घाट की तरफ। तो उसका नाम इसलिए है क्योंकि राजा दशरथ ने यहाँ पर 10 बार अश्वमेध यज्ञ करवाया था, जिससे उनको पुत्र प्राप्ति हुई थी। तो यहाँ पर पापा और बाकी सब लोग नाव वाले अंकल से बात कर रहे हैं। वो सभी घाटों के बारे में इन लोग बता रहे हैं। देखो भाई, अरे हाथ में नहीं खाएगा, पानी फेंको। अरे देखो, हाथ में से ले लेगा, हाथ में से ले लेगा, हाथ में से ले लेगा। देखना, हाथ में आगे आगे आगे। आ जाएगा। गिरा पानी में नहीं तैरेगा ना, तो नहीं आएगा। चलो गिराओ। हाथ में आएगा।
पर ही बहुत ही सुंदर तरीके से इसको बनाया हुआ है। और जब गंगा आरती होती है तब इस पे बैठकर आप आराम से गंगा आरती का आनंद ले सकते हैं। अभी तो ये बंद थी, ये शाम के टाइम में ही चालू होती है। तो ये कितनी सुंदर जहाज या नाव कह सकते हैं इसको, बहुत ही सुंदर है। बहुत ही मज़ा आया।